का हेलमेट तो लगवा दिया। जावा मेरी बाइक का लगा रखा रॉयल फील्ड पे इनने। गर्मी लग रही बहुत ज़्यादा। ITO आए हैं, ITO। हमारा दोस्त है ना समीर, अपनी बाइक को दूसरी जगह वो करवा रहा है, उसको क्या बोलते हैं, उसको ट्रांसफर शामली से मेरठ। इनमें टोपी वाला दिख रहा हो सामने, इस वाली बाइक के कराना है कागज़, शामली से मेरठ ट्रांसफ़र। ये परेशान लोंडा भैया RTO बनाइए कभी भी मैं हंस के दिखा दे क्योंकि काम हो गया, क्योंकि RTO में एक बार हो रहा है। भैया जा रहे हैं RTO से काम करा के। अब जा रहे हैं रॉयल फील्ड के सर्विस सेंटर पर बाइक की सर्विस। अगली सड़क पे ले भैया, ये आ गए रॉयल फील्ड के सर्विस सेंटर पे। चूतियापा मचा रखा है ना, चूतियापा हमारे लोंडे ने। बाइक सर्विस सेंटर पे खड़ी करके जा रहे हैं ढवाई नगर। बाइक होते सी बात है, पैदल चलना पड़ रहा भैया। देखो ऐसा है, इसको गर्मी का हाल देकर मेरा देख, गर्मी इतनी ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा। रिक्शा वालों ने मना कर दिया ढवाई नगर जाने को। मिल तो गया रिक्शा वाला ताऊ हो रहा वो खड़ा, इसे बहुत दूर जाके मिला और दिख रहा मुँह का हाल। बड़ी बड़ा वीडियो आ रही तेरी हैं मिनी मेट्रो में, बुलेट भी बढ़िया लग रहा था इतना तो तुम ले इसका भैया का भी फोटो। 3 बजे खड़ी करके गए थे, 5:30 बज चुके हैं। बाइक हो गई तैयार, बस धुलेगी ये खड़ी बाइक। बाइक धुल के कैसा लग रहा तुझे तो बता दे। अरे धो दी, पानी पानी मार रहे हैं तो भैया कपड़ा जाएगा। लोल है वीडियो डाल दे रहा हूँ यूट्यूब पे उल्टी सीधी। हाँ जी क्लीनर क्लीनर चमकने वाली बाइक को लगा बेटा। स्प्रे दूँ जो हो गई लियाकत। पहले क्लीन मारा, अब चेन पे ये क्या मारते हैं, कौन कौन से स्प्रे लगा रहे भैया नहीं हाथ मेरे। ये हो चुकी रेडी बाइक, बस फाइनल हो गया सारा काम। वापिस घर पे सर्विस करा के सर्विस हो गई। खेला Sam Fitness 196